तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। परसेंटेज का बहुत ही शानदार क्वेश्चन कर रहा है। ए की आय बी की आय से क्या है 10% अधिक है, तो बी की आय ए की आय से कितने परसेंट कम होगी। इसके लिए एक ट्रिक होती है, ट्रिक बहुत ही शानदार है। क्या कर रहा है 10% अधिक है यानी 10 गुणे 100, मतलब 10% अधिक यानी 110। 110 एक जीरो से एक जीरो कट गया, 10 100 100 में क्या करें 100 बटे 11, 11 9 99, 9 सही 1 बटे 11% क्या होगा कम होगा। यही आपका आंसर। हमें उम्मीद है ये ट्रिक आपको पसंद आया होगी। ट्रिक पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।